अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सभी खैरियत से हैं। आज के व्लॉग का आगाज़ करते हैं और जो भी रूटीन वर्क होगी आपसे शेयर करेंगे। आज बड़ी प्यारी सुबह है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है और ऐसा लग रहा है जैसे गर्मियों की सुबह है। लग ही नहीं रहा कि सर्दियाँ और जनवरी का महीना है, लग ही नहीं रहा। इतना अच्छा मौसम है, प्यारी सी धूप है। ये देखें जी, यहाँ धूप चेक करें। यहाँ मैंने ये बेटे की जैकेट जो है धोकर डाली है और शूज़ वगैरह धोए हैं उसके। तो हवा भी बड़ी प्यारी माशाल्लाह से और धूप भी बड़ी अच्छी लग रही है, यानी कि जिस्म को। तो मैंने कहा आपसे रूटीन वर्क अपनी शेयर की जाए कि जो भी हमारी रूटीन वर्क होगी वो आपसे शेयर करेंगे। और इसके साथ ही आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, प्यारा सा कमेंट करना है। तो शुरू करते हैं आज की रूटीन। जुम्मे के लिए आज ये सूट पहन जाएगा ज़्यादातर। ये कुर्ता पजामा माशाल्लाह जुम्मे का दिन है। आज ही पहनेंगे, नमाज होने और वज़ू आने पड़ेंगे। कहते हैं मस्जिद में वहाँ गर्म पानी होता है, आराम से बैठ के बाहर खुल लेता है। अच्छा, बहुत अच्छे कपड़े आपको पहन के भी दिखाएंगे। अभी आपको नहीं दिखा सकता प्रोसेस। ये है जी सुबह का टाइम और यहाँ हो रहा है जी नाश्ता टाइम है। और इसके साथ ही ये देखें जी माशाल्लाह से ऑमलेट इसका फेवरेट और साथ है जी ब्रेड। तो आवाज़ इसने रिकॉर्ड की थी लेकिन शोर बड़ा था, इसलिए फिर मैंने और ये मैं जी रेमेडी तैयार कर रही हूँ अदरक की। ये देखें यहाँ ये अदरक का पीस मैंने लिया है। आपने अगर ज़्यादा बनाना हो तो ज़्यादा पीस ले सकते हैं। यहाँ इसको चूल्हे पर रखकर इसको जलाना है, इसके छिलके को। जो इसका छिलका जल कर यानी कि जल जाएगा सारा अच्छे से, तो ये तैयार हो जाएगा और इसको हमने फिर उतार लेना है। या मैंने इसको पकड़ा है तो वो नीचे गिर गया, फिर मैंने दोबारा से इसको चिमटे के उस चूल्हे के ऊपर रखा ताकि ये अच्छे से जल जाए। ये खांसी का शर्तिया इलाज है, बहुत ही जैसी मर्जी खांसी हो आप अदरक का ये टोटका ज़रूर बनाएं और बच्चों को खिलाएं चाहे बड़ों को खिलाएं। और ये देखें जी माशाल्लाह से बहुत ही फ़ायदेमंद है, कोई नुकसान नहीं इसका। इसमें यूज़ हो गई है, यहाँ ये टुकड़ा जो है वो जल गया। अब क्या करेंगे, इसका छिलका उतारेंगे। इसके साथ छुरी के साथ छुरी लेके इसका सारा ये ऊपर वाला छिलका है वो उतार लिया, मैंने धो लिया इसको। और अब करेंगे ग्राइंड। यह मैंने ग्राइंड कर लिया था और इसका पानी अब खुशक करना है। किसी भी छोटी सी देगची में या किसी भी फ्राई पैन में आप इसको फ्राई कर सकते हैं। ये मेरी ग्राइंडर जो सही चली नहीं थी, जिस वजह से ये अच्छे से पेस्ट ही बना, लेकिन पेस्ट बनाना था। चले बहरहाल मैंने कहा ये बड़ों मैं अपने हस्बैंड के लिए बना रही थी तो मैंने कहा चलो आपसे शेयर करूँ। ये यहाँ डाले हैं जो मैंने चुटकी भर इसमें, क्योंकि ये थोड़ा सा था तो फिर चुटकी भर इसमें मैंने डाली है हल्दी, चुटकी भर इसमें काली मिर्च डाली है, उसको भी डाल के इसके साथ फ्राई कर दिया है ताकि पानी इसका खुश्क है। जो ये पानी इसका खुश्क होगा तो हम इसको नीचे उतार लेंगे और ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद यहाँ ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि पानी इसमें थोड़ा सा यहाँ खुश्क हो गया, बिल्कुल ड्राई करना है। बिल्कुल जब ड्राई हो जाएगा इसको उतार लेना है और शहद के साथ इसको यूज़ करना है। थोड़ा सा शहद लेके थोड़ा चुटकी भर ये लेके तो इसको यूज़ करना है। यहाँ ये देखें जी माशाल्लाह से ये रेडी हो गया। क्योंकि बड़े तो ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बच्चे जो हैं वो थोड़े उनके मुंह में आएगा, तो फिर इसको आप अच्छे से चॉप कर लीजिएगा। अदरक अच्छे से चॉप तो ज़्यादा अच्छा बनता है। हमारे घर में परिंदे तो परिंदों का बहुत शोर होता है, जिस वजह से मुझे ओवरवाइज करनी पड़ती है। तो यहाँ मैंने कपड़े प्रेस किए थे, हफ्ते भर के कपड़े जो मैं प्रेस करके लटका देती हूँ। तो मैंने कहा आपसे शेयर करूँ कि इससे भी बड़ी टाइम की बचत होती है ताकि कोई फ़ायदा उठा सके हमारे काम से। तो यहाँ देखो जी सारे मैं 1 बाय 1 रख रही हूँ। जो वीक में बच्चों ने पहन के जाने होते हैं उनके लिए मैं सारे कपड़े प्रेस किए थे। इसके साथ ही आपने मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना है, लाइक करना और शेयर करना। ये देखें जी ये मैंने तकरीबन कपड़े जो हैं वो यहाँ लगा दिए, पीछे कोट लटक रहे हैं और सामने जो हैं वो कपड़े हैं, साइड पे मेरे 1-2 सूट लटक रहे हैं। ऐसे में बच्चों के कपड़े जो तरतीब से लगा देती हूँ, इसलिए शेयर करते हैं ताकि आप भी फ़ायदा हो। ये देखिए ये एक चटनी और ये दूसरी चटनी। ये जो है ना ये दही वाली है, वो दूसरी दोनों बड़ी दोनों मिक्स करो ना बड़ी मज़ेदार बनती है। साथ में पकौड़े हैं, दाल भी है। पिन वाला ले लिए इसको, वैसे
एक साथ पकड़ेंगे ना तो ये देखें मिक्स हो रही अब इसका रंग चेंज हो चुका है। ये दोनों मिक्स करने का आपका ही मज़ा है। देखें तरीक कमाल की दोनों मिक्स करके बनाता ना। हाय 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 मज़ेदार मज़ेदार। यहाँ जी इसका खाना तकरीबन ख़त्म होने वाला था और मैंने काम शुरू कर लिया जी परिंदों की सफाई का। मैंने कहा बहुत गंदे हुए हैं परिंदे की ये जो पिंजरा, तो इसको मैंने फिर वॉश किया अच्छे से। ये देखें माशाल्लाह से बड़े खुशबाश नज़र आ रहे हैं। इनका पानी वगैरह और इनका जो दाना वगैरह है वो चेंज करना था, वो मैंने निकाल के रखा। मैंने कहा वॉश करूँ क्योंकि पानी डालेंगे तो ये शीट मैंने निकाली है जो मैंने इसमें बिछानी थी, वो धो ली मैंने, पहले ड्राई की है, खुश्क हुई है। तो मैंने कहा इनका पिंजरा जो इनका घर जाए वो सजा दिया जाए क्योंकि ये भी खुश रहेंगे साफ़ सुथरे माहौल में। क्योंकि अगर आप कोई भी परिंदा या जानवर पालते हैं तो उनकी सफाई का भी खास ख्याल रखना चाहिए ताकि वो सेहतमंद रहें। ये माशाल्लाह 3 साल से हमारे पास हैं, जिनमें से एक उड़ गया था और बाकी ये 2 रह गए हैं। 4 थे, एक डेथ हो गई थी बेचारा, एक फोत हो गया था। माशाल्लाह बड़े खुशबाश नज़र आ रहे हैं। ये देखें तो बाजरे को देख के कितने खुश हो रहे हैं। ये मैं बना रही हूँ जी आलू वाली टिक्कियाँ, और ये देखें रात के खाने के लिए तो इसमें मैंने मिक्स किया नमक मिर्च और सफ़ेद ज़ीरा और साथ ही गरम मसाला और सूखा धनिया शामिल किया और साथ ही सब्ज़ धनिया कट करके, सब्ज़ मिर्चें कट करके वो डाली हैं। और मैंने रात के खाने के लिए मैंने कहा बना के रखूँ, फिर रोटियां बन जाएंगी, फिर रोटियां बनाऊंगी, फिर उसके साथ ही टिक्कियाँ बनी होंगी तो फिर साथ ही फ्राई हो जाएंगी अच्छे से। तो यहाँ 1 बाय 1 मैं बना के रख रही थी और इसके साथ ही फिर ये बन गई। तो फिर मैंने कहा ऑयल को गर्म कर लिया जाए। आपने मेरे फ्राई पैन को नज़रअंदाज करना है क्योंकि बड़ा वाला फ्राई पैन बहुत बड़ा है और उसमें जो ऑयल है वो साइड पे चला जाता है और दरमियान में से बिल्कुल ड्राई हो जाता है। बहुत ज़्यादा ऑयल पे लगाना पड़ता है, तो मैं कम तेल में ही यूज़ करती हूँ क्योंकि ज़्यादा ऑयल जो है वो सेहत के लिए फ़ायदा नहीं देता। यहाँ देखें ये सारी जो टिक्कियाँ थी वो बन गई थी और इसके बाद अब फ्राइंग का टाइम था। रोटियाँ मैंने बना ली थी शाम के खाने के लिए। तो ये देखें जी माशाल्लाह से कितनी प्यारी लग रही हैं, मज़ेदार सी क्रिस्पी सी आलू वाली टिक्कियाँ। और यहाँ फ्राइंग का टाइम शुरू हो गया और 1 बाय 1 मैंने, क्योंकि बनी हुई हो तो फिर जल्दी से फ्राई हो जाती हैं। अंडा मैंने मिक्स किया अच्छे से और फिर उसके बाद मैंने टिक्कियाँ डालनी शुरू कर दी। 4 से 5 इसमें डाल जाती हैं और फिर आसानी से फ्राई हो जाती हैं। खाने के ऐसी एफर्ट को आप भी किया करें, आप भी बच्चों के लिए ऐसी एफर्ट किया करें क्योंकि जो उनकी पसंदीदा फेवरेट चीज़ें वो ज़रूर बनाया करें। तो मैं भी डिफरेंट ट्राई करती रहती हूँ। जैसे वो कहें कि आज उनकी फरमाइश थी कि टिक्कियाँ बनाएं, मैंने कहा चलिए मैं बना देती हूँ, साथ रायता बनाएं। कुछ समझ नहीं आ रही थी क्या बनाएं तो फिर यही बना ली मैंने कहा बच्चे भी खुश हो से खाते हैं और इसके साथ रायते को पसंद करते हैं। फिर मैंने साथ में रायता भी बनाया ताकि वो खुश हो जाएं। और ये देखिए माशाल्लाह से कितने अच्छे फ्राई हुए हैं, ज़बरदस्त किस्म के। लुक चेक करें और माशाल्लाह से टेस्ट भी इनका बहुत ही अच्छा था। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त किस्म के। आप बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, प्यारा सा कमेंट करें और नए व्लॉग में मिलेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।